अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ये है ओरिफ्लेम का लव नेचर शावर जेल। ये इतने दिनों से मेरे पास पड़ा हुआ था, लेकिन मैंने इसको ना टेस्ट ही नहीं किया, ना चेक किया। मुझे लगा कोई वेस्टेज सी चीज़ पड़ी है, बट ये अभी मैंने थोड़ा सा टेस्ट किया, इसको ओपन किया यहाँ से, ठीक है। ये ओपन किया और एक ड्रॉप इसका जो है ना उसको यूज़ किया और हैंड पे अप्लाई किया और वॉश कर दिया। और इसका इतना अमेजिंग रिज़ल्ट है, लाइक फ्रेगनेंस इसकी इतनी अच्छी है कि मैंने कब का लगाया हुआ है ये, और अभी तक मेरे हैंड से ना फ्रेगनेंस आ रही है। अमेजिंग।